तो देखो यार, बेसिक सी बात जो आज हम लोग करने वाले हैं वो भाई ये है सिंपली कि भाई आज जो हम लोग बात करने वाले हैं वो ये है कि माइक सेटिंग। ठीक है, माइक सेटिंग क्या होता है कि बहुत बार आप माइक यूज करते हो लेकिन पीछे बैकग्राउंड से नॉइज वगैरह आ रहा होता है, नॉइज आ रहा है मतलब कि आपके वॉइस को एकदम डिस्टरबेंस कर रहा है। ठीक है, बहुत बार ऐसा होता है मतलब कि वॉइस साउंड से गाड़ी चल रही है, पे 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 आवाज आ रही है। ठीक है, या फिर कोई म्यूजिक चल रहा है आवाज आ रहा है, या फिर अपने बगल वाला रूम में कोई बात कर रहा है तो उसका भी आवाज आ रहा है, मतलब उसमें रिकॉर्ड हो रहा है। तो बेसिकली आज का जो सेटिंग है, ठीक है, ये बहुत सारा मतलब कि बोलेंगे, मतलब कि भाई क्या बोल सकते हैं आप यार, डिस्टर्ब करता है। ठीक है, एक तरह से आप ये कह सकते हो डिस्टर्ब बहुत ज्यादा करता है। तो आज का जो सेटिंग है हम लोग इस बारे में जानेंगे कि भाई ऐसा मतलब कि उसमें सेटिंग करना है, ऐसा फिल्टर यूज करना है कि भाई मेरा जो लाइव स्ट्रीम हो या फिर वीडियो रिकॉर्डिंग हो तो बैकग्राउंड का आवाज नहीं आना चाहिए। ठीक है, या फिर अपने रूम में ही फैन चल रहा हो, ठीक है, ऊपर जो फैन चल रही होती है या फिर टेबल फैन आप लगा करके रिकॉर्डिंग कर रहे हो, उसका भी आवाज वो कैप्चर कर रहा होता है। दरअसल ये आवाज को रिड्यूस कैसे करना है, देखो भाई इसका तो मतलब कि दरअसल दो मेथड है। ठीक है, पहला मेथड तो ये है कि आप भाई ओडासिटी को यूज करो। ठीक है, एक ऑडासिटी सॉफ्टवेयर होता है जिसका आप यूज करके आप जो है इसका मतलब कि बैकग्राउंड नॉइज को रिडक्शन का आप आसानी से कर सकते हो। बैकग्राउंड का जो नॉइज है उसको आप इजीली हटा सकते हो, प्लस अपने आवाज को बोल्ड वगैरह भी आसानी से कर सकते हो। लेकिन भाई इतना टाइम किसके पास है, मतलब कि अगर आपके पास एडिटिंग करने का मतलब फुल फ्री टाइम है, आप इजिली एडिटिंग वगैरह हर चीज वहां से कर सकते हो। ठीक है, लेकिन बात यहाँ पर भाई ये आ जाता है कि अगर आपको डायरेक्ट लाइव स्ट्रीमिंग या फिर डायरेक्ट रिकॉर्डिंग के साथ एडिटिंग करते हुए भी अगर आपको आवाज में एकदम क्लियरेंस लाना है, पूरा फुल क्लियरेंस, तो सबसे पहले आपको क्या करना चाहिए। तो आज हम लोग वो सेटिंग्स के बारे में जानने वाले हैं। ठीक है, तो भाई अगर अभी तक आप वीडियो यहाँ तक देखे हो तो आपको पता चल गया होगा कि आज हम किस बारे में बात करने वाले हैं। तो भाई कोई क्लिक बैट नहीं होगा, कोई एक्स्ट्रा कोई कुछ भी चीज नहीं होगा। डायरेक्ट हम लोग वीडियोस के बारे में बात करेंगे और डायरेक्ट हम लोग फोकस करेंगे कि हमें आज क्या सीखना है। ठीक है, हमें कुछ नया सीखना है, डेली कुछ ना कुछ सीखना है हमें। ठीक है, तो जहां तक कि भाई मुझे जितना चीज पता है ना मैं सारा चीज बता दूंगा इसी चैनल पे, तो आप वहां से उतना चीज तो कम से कम सीख सकते हो जितना कि मुझे पता है। इसके लिए सिंपली आपको करना कुछ नहीं है, अपने चैनल को ओपन करना है। प्लेलिस्ट सेक्शन में जाकर के मैंने सारे वीडियोस का एक लाइन से प्लेलिस्ट बना दिया है। आपको जिस भी फील्ड में जो भी प्रॉब्लम हो आप उस प्लेलिस्ट को देख करके उस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन आप आसानी से ढूंढ सकते हो। ठीक है, तो सिंपली चलो यार हम आपको बताते हैं कि माइक सेटिंग्स करना कहाँ से है। सबसे पहले देखो आपको सेटिंग्स कहाँ से मिलेगा वो मैं आपको बता देता हूँ। आप देखो यहाँ पर एक आपको यहाँ पर मिल जाएगा माइक्रोफोन का, जो माइक्रोफोन आपने ऐड कर रखा है। ठीक है, यहाँ पे आपको माइक्रोफोन का यहाँ पे आपको ऑप्शन दिख रहा होगा, आपको इजिली यहाँ पे आपको माइक्रोफोन का ऑप्शन देखने के लिए यहाँ पर मिल रहा होगा। ठीक है, उसके बाद यहाँ पे देखो मेरा साइड में एक और माइक्रोफोन चल रहा होता है। ठीक है, साइड में कंडेंसर माइक्रोफोन चल रहा होता है। यहाँ पर दरअसल क्या होता है, यहाँ पर होता है कि भाई यहाँ पर आपको माइक्रोफोन जब आप बोल रहे हो तो यहाँ पर रिकॉर्डिंग हो रहा होता है। आप देख सकते हो डायरेक्ट मेरा जो भी रिकॉर्डिंग हो रहा है, ठीक है, वो यहाँ पर वॉइस के साथ वॉइस ओवर के साथ जो ये फ्लैक्चुएट कर रहा है, वेव जो फ्लैक्चुएट कर रहा है ये यहाँ पे कर रहा है। आपको इसी के जस्ट बगल में आपको यहाँ पे सेटिंग का एक ऑप्शन देखने को मिल जाता है। ठीक है, ये हर किसी के पीसी में अगर आप ओबीएस से रिकॉर्ड कर रहे हो या फिर स्ट्रीमलैब ओबीएस रिकॉर्ड करो, आप दोनों में से किसी भी चीज से अगर आप रिकॉर्ड कर रहे हो, यहाँ पे ये सेटिंग आपको जरूर से देखने को मिलेगा। आपको इस सेटिंग पे क्लिक करना है और यहाँ पर आपको फिल्टर का ऑप्शन यहाँ पर देखने के लिए मिल जाएगा। ठीक है, यहाँ पर आपको फिल्टर का ऑप्शन देखने के लिए मिल जाएगा। देखो मैं आपको दिखा देता हूँ यहाँ पर। ठीक है, फिल्टर का ऑप्शन आपको देखने के लिए मिल जाएगा यहाँ पर सिंपली। ठीक है, तो आपको टेंशन बिल्कुल भी नहीं लेना है। उसके बाद सिंपली आपको क्या करना है, इस फिल्टर के ऑप्शन पे क्लिक करना है। अगर आपको यहाँ से ये फिल्टर का ऑप्शन नहीं दिखता है तो आपको सिंपली कंडेंसर माइक पे जाना है और अपने माउस का जो राइट क्लिक है उसको एक बार राइट क्लिक जैसे आप करोगे आपके पास यहाँ पे फिल्टर का ऑप्शन शो हो जाएगा। सिंपली आपको इस फिल्टर के ऑप्शन पे क्लिक करना है। ठीक है, उसके बाद नीचे आपको यहाँ पर देख लो आपको नॉइज रिडक्शन का सप्रेशन का एक ऑप्शन यहाँ पे देखने को मिल रहा है, लेकिन ये सारा यहाँ पे अभी हमको तीन चार और ऐड करना है ताकि और भी आवाज जो है बेहतर हो जाए। यहाँ पे आपको प्लस का आइकन, यहाँ पे नीचे कॉर्नर में प्लस प्लस का आइकन आपको इजीली यहाँ पर दिख रहा होगा। ठीक है, सिंपली आपको इस प्लस का आइकन पे क्लिक करना है। यहाँ पर देखो आपको बहुत सारा ऑप्शन मिलता है, कंप्रेशन, एक्सपेंडर, गेन, पोलैरिटी, लिमिटर, नॉइज गेट, नॉइज सप्रेशन, अपवर्ड सप्रेशन, वीएसटी प्लगइन। ठीक है, बहुत सारा चीज ऑप्शन यहाँ पर आपको देखने को मिलता है, लेकिन सारे ऑप्शन का यूज नहीं करना है क्योंकि हमारा माइक का जो रिक्वायरमेंट है उस हिसाब से ही हम उसके ऑप्शन का क्या करेंगे, चूज करेंगे। तो इस हिसाब से अगर देखा जाए तो हमें कौन कौन सा सेटिंग्स को रखना है तो चलो आपको हम आगे बताते हैं। ठीक है, कौन कौन सा सेटिंग्स को हमें यूज करना चाहिए आपको आगे हम बता देते हैं। सिंपली आपको करना क्या है, सबसे पहले आपको सेलेक्ट करना है गेन को। ठीक है, सबसे पहले आपको क्या करना है, गेन सेलेक्ट करना है। गेन सेलेक्ट करने के साथ ही आपको
माइक का नॉइज सप्रेशन आपको सबसे पहले यहाँ देखो, नॉइज सप्रेशन आपको सेलेक्ट करना है। गेन, कंप्रेशन, एक्सपेंडर, नॉइज सप्रेशन और लिमिटर, ये 5 चीज आपको ऐड कर लेना है, पहले ऐड कर लेना है, ठीक है। अब किसको कितना पे रखना है वो आपको हम एक एक करके बताएंगे, ठीक है। अब देखो यहाँ पे सबसे पहले यहाँ पर आपको क्या है कि नॉइज सप्रेशन का आपको यहाँ पे देखने के लिए मिल रहा है, ठीक है। नॉइज सप्रेशन का यहाँ पे आपको देखने के लिए मिल रहा है। तो नॉइज सप्रेशन का यहाँ पे आपको एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। इस नॉइज सप्रेशन को आपको जो है कुछ इस तरह से -37 पे आपको रख लेना है, ठीक है। नॉइज सप्रेशन को आपको -37 पे कर लेना है ताकि आपका वॉइस में किसी भी तरह का कोई भी दिक्कत ना हो, ठीक है। आपके वॉइस में किसी भी तरह का कोई दिक्कत नहीं आना चाहिए। नॉइज सप्रेशन को आपको -37 पे आपको रख लेना है, ठीक है। नॉइज सप्रेशन का ऑप्शन आपको इजीली यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। प्लस का आइकन जैसे आप क्लिक करोगे नॉइज सप्रेशन का ऑप्शन आपको देखने को मिल जाएगा और इसको आपको 37 पे रख लेना है इजिली, ठीक है। तो आपको उसके बाद दूसरा सेटिंग्स जो आपको करना है वो आपको ऐड करना है, वो आपको करना है लिमिटर, ठीक है। लिमिटर आप देख सकते हो यहाँ पे आपको नीचे लिमिटर का एक ऑप्शन देखने के लिए मिल जाएगा। आपको सिंपली लिमिटर पे क्लिक करना है और इसका जो थ्रेशोल्ड है, थ्रेशोल्ड को -9.7 कर देना है और रिलीज को 60 कर देना है, ठीक है। थ्रेशोल्ड को -9.7 और रिलीज को 60 कर देना है ताकि भाई बेहतर से बेहतर आउटपुट हमें यहाँ पे देखने के लिए मिल सके, ठीक है। इसके बाद भाई ये हो गया भाई नॉइज सप्रेसर और लिमिटर का हो गया, ठीक है। आपको सिंपली यहाँ पे देखना यह है कि अरेंज इसी तरह से करना है। सबसे पहले आपको गेन ऐड करना है, ठीक है। सबसे पहले आपको गेन ऐड करना है, उसके बाद आपको नॉइस कंप्रेसर ऐड करना है, फिर आपको एक्सपेंडर ऐड करना है, फिर नॉइस सप्रेसर ऐड करना है, तब जाकर के लिमिटर ऐड करना है। बाद बाकी जो मैंने आपको बताया करना उस हिसाब से ही है, ठीक है। करना आपको उस हिसाब से जैसे कि मैंने आपको पहले कहा था कि आपको सप्रेशन में जाकर के -37 यूज करना है और स्पीड लोअर सीपीयू यूजेज, सीपीयू पे ज्यादा बार मत दो यार, लोअर सीपीयू यूजेज करो, -37 पे यूज करो, काफी बढ़िया माइक एक्सप्रेशन चलेगा, ठीक है। उसके बाद आप रिलीज को 60 कर दो, -9.7 कर दो। उसके बाद भाई आपको यहाँ पे देखना है कि आपके पास आता है एक ऑप्शन गेन का ऑप्शन आता है, जो मैंने आपसे पहले कहा था कि आपको पास गेन का ऑप्शन आएगा। तो आपको सिंपली गेन का ऑप्शन पे क्लिक करके गेन को रखना है -16.2, ठीक है। आप समझ रहे हो, गेन के ऑप्शन पे क्लिक करके आपको -16.2 आपको रखना है बेहतर आउटपुट के लिए, ठीक है। उसके बाद आपके पास ऑप्शन आता है एक्सपेंडर, ठीक है। उसके बाद आपके पास ऑप्शन आ जाता है एक्सपेंडर का ऑप्शन आ जाता है। यहाँ पे आप देख सकते हो आपके पास यहाँ पे एक्सपेंडर का एक ऑप्शन आ जाता है, ठीक है। एक्सपेंडर का ऑप्शन का रेशियो आपको रखना है 4 पे, थ्रेशोल्ड को आपको रखना है -13.8, उसके बाद अटैक को 2, रिलीज को 100, ठीक है। इस तरह से आपको कुछ रखना है। रिलीज को 100 रखना है, आउटपुट गेन को 0 रखना है, ठीक है। उसके बाद डिटेक्शन में RMS क्लियरली रख देना है। मतलब कि आपको इतना सा सेटिंग कर लेना है। अब लास्टली हमारा बच जाता है भाई, एक बच जाता है आपका कंप्रेशन। कंप्रेशन को भाई सेटिंग्स करना काफी इजी होता है, ये आपको अपने तरीके से ऐड करना होगा, ठीक है। क्योंकि ये मैंने जो सेटिंग कर रखा है ये मैंने अपने तरीके से ऐड कर रखा है, क्योंकि मेरा माइक कितना डिस्टेंस पे रहेगा, ठीक है, कितना डिस्टेंस पे सेटिंग रहेगा और कितना डिस्टेंस से आवाज एकदम क्लियर कट कैप्चर करता है वो मेरे ऊपर डिपेंड करता है भाई, हमने कितना डिस्टेंस पे उसे फिक्स करके रखा। कोई आदमी यहाँ पे रखता है, कोई यहाँ रखता है, कोई यहाँ रखता है, मतलब थोड़ा थोड़ा दूरी पे डिपेंड करता है। आपको इस हिसाब से यहाँ पे रेशियो और थ्रेशोल्ड और अटैक, ठीक है, और रिलीज आपको 6.7 ये जो है आउटपुट गेन, ये सब अपने हिसाब से सेलेक्ट करना पड़ेगा। क्योंकि हो सकता है कि आप माइक यहाँ रखो तो आपको माइक यहाँ पे रखने का और कीबोर्ड वगैरह प्रेस करके देखो या फिर कोई अगर अगर वगैरह हलचल कुछ करके देखो, अगर वो आवाज कैप्चर कर रहा है उसको थोड़ा सा रिडक्शन करते जाओ, उसको हटाते जाओ, उसको बढ़ाते जाओ, बढ़ाते जाओ, ठीक है। इस हिसाब से क्या होगा कि आपका अटैक और रिलीज दोनों होगा काफी ज्यादा स्पेंड कर जाएगा, ठीक है। खास करके अगर आप म्यूजिक वाला वीडियो रिकॉर्ड करते हो तो रिलीज को काफी अच्छे से एक्सपेंड करके रखो, ताकि जैसे आप बोलने लगो तो म्यूजिक म्यूजिक क्या होगा वो थोड़ा स्लो हो जाएगा, उसका वॉल्यूम ऑटोमेटिक स्लो हो जाएगा। रिलीज अगर आप थोड़ा हाई करके रखोगे, जैसे फिर आप बोल रहे हो वॉल्यूम, म्यूजिक का वॉल्यूम स्लो, फिर आपका वॉल्यूम हाई हो जाएगा, फिर जैसे आप मतलब बोलना बंद करोगे आपका वॉल्यूम स्लो होगा, म्यूजिक का फटाक से आ जाएगा, आ गया, फिर म्यूजिक अपना चलने लगेगा। तो ये काफी ज्यादा हेल्पफुल होता है, ठीक है। अगर आपको समझ में मैंने जो बात कहा, आई होप कि आपको मतलब कि कुछ कुछ समझ में नहीं आया होगा कि मैंने ये क्या कह दिया कि मतलब म्यूजिक स्लो होगा फिर आपका आवाज आएगा। तो आप कमेंट करके हमें बता सकते हो, इस पे एक स्पेशली वीडियो बना बता दिया जाएगा, ठीक है। नहीं तो हमें नहीं लगता कि इस पे एक स्पेशली वीडियो चाहिए, लेकिन अगर आपको समझ में नहीं आएगा तो मैं स्पेशली वीडियो बना करके इसी वीडियोस के नीचे लिंक में डिस्क्रिप्शन आपके ही रिप्लाई में कमेंट में रिप्लाई में आपको लिंक दे दूंगा, आप जाकर के वीडियोस को इजीली देख सकते हो, ठीक है। बाद बाकी आपके पास जो भी प्रॉब्लम हो आप उस प्रॉब्लम को कमेंट बॉक्स में डिटेक्ट करो, कमेंट बॉक्स में आप बताओ, आपके उस प्रॉब्लम को भी जरूर से सॉल्व कर दिया जाएगा। आई होप कि आपको ये वाला सेटिंग्स जो है पसंद आया होगा। तो भाई यार बहुत बार ऐसा होता है कि बहुत सारा चीज़ होता है जो कि बंदे को समझ में नहीं आता है, ठीक है, लेकिन वो मतलब कहने से भी डरता है
कि कहीं कुछ गलत वगैरह तो नहीं बता देगा, ऐसा बात आपको मतलब कि इस चैनल पे देखने के लिए बिल्कुल भी नहीं मिलेगा। आई गारंटीड भाई, जितना ही बताया जाएगा उतना परफेक्टली मैच्ड होगा, परफेक्टली एक्यूरेट होगा और एकदम सही तरीका होगा, ठीक है। गलत तरीका कभी नहीं बताया जाएगा, ठीक है। क्योंकि भाई गलत तरीका बताने से क्या है कि आपको एक तो स्पैम बहुत ज़्यादा होने लगता है, ठीक है। प्लस वो चीज़ सही नहीं होता है तो यार ऐसा हेल्प करके भी क्या फ़ायदा कि मतलब वो चीज़ सही ना हो, ठीक है। तो इसके लिए आपको बहुत बार ऐसा मतलब देखने के लिए मिलता है बहुत जगह कि मतलब कुछ से कुछ बता दिया जा रहा है और फिर समझ में भी नहीं आ रहा है कि मतलब क्या हो रहा है, ठीक है। इससे आपको बच कर रहना है। मतलब बहुत सारा ऐसा फेक चैनल भी है जो कुछ से कुछ आपको बता करके कुछ भी करवा लेता है, ठीक है। तो फिर कुछ भी ऐप्स बता दिया, कुछ भी चीज़ बता दिया, तो आपको ऐसा बिल्कुल भी नहीं करना। बाद बाकी रहा कि मतलब अपने स्क्रीन रिकॉर्डिंग के लिए कौन कौन सा सॉफ्टवेयर को यूज़ किया जाए, कौन कौन सा सॉफ्टवेयर बढ़िया होता है, कौन कौन सा सॉफ्टवेयर हमारे काम का है, तो वो सब चीज़ आप पूछ सकते हो, इजीली आपको हेल्प कर दिया जाएगा, समझ रहे हो। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए टाटा बाबा, सी यू, जय हिंद।